टाइमिंग चेन नॉइज। टाइमिंग चेन इंजन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होती है जो क्रैंकशाफ्ट और कैमशाफ्ट को जोड़ती है। यह इंजन के वाल्व और पिस्टन के संचालन को सही समय पर खोलने और बंद करने में मदद करती है। यदि यह सही से काम न करे तो इंजन की कार्यक्षमता प्रभावित होती है और अजीब आवाजें आने लगती हैं। टाइमिंग चेन से आवाज क्यों आती है? पुरानी या घिसी हुई चेन, टेंशन में खराबी, अपर्याप्त इंजन ऑयल, स्प्रॉकेट का घिस जाना, चेन गाइड या बुशिंग का टूटना। रोकथाम के लिए सुझाव: नियमित सर्विसिंग कराएं और हर 10,000 से 15,000 किलोमीटर पर इंजन ऑयल चेक करें। अच्छे क्वालिटी का इंजन ऑयल और सही ग्रेड का लुब्रिकेंट इस्तेमाल करें। टाइमिंग चेन, टेंशनर और स्प्रोकेट की नियमित जांच करवाएं। अगर इंजन स्टार्ट करते समय अजीब आवाज सुनाई दे तो इसे नजरअंदाज न करें। दया सागर कार केयर में आके गाड़ी को चेक करवाएं।